الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى میرے محترم عزیزو, اللہ جل شانہ کا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین کی بات اور دین کی مجلس میں بیٹھنے کی اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی کامیابی اس دین اور شریعت میں رکھی ہے. آواز صحیح نہیں آ رہی, آپ کی یہ تو آپ کا مسئلہ ہے, آواز ٹھیک رکھنا آپ کا کام, میرا کام نہیں. اس کے لیے اللہ جل شانہ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دنیا میں اہل عقل ہوتے ہیں ان کو اللہ نے نبوت کے لیے نہیں چنا, بلکہ اللہ نے جو اہل دل تھے ان کو نبوت کے لیے منتخب فرمایا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اہل دل عقل مند نہیں ہوتے, یہ مقصد نہیں, بلکہ اہل دل کو نبوت دے کر اللہ نے یہ بتلایا کہ کامل عقل والے یہی ہیں اور ان کی عقل ناقص ہے. اس لیے دل کس چیز کے لیے ہوتی ہے اور دماغ کس کے لیے ہوتا ہے؟ دماغ ہوتا ہے سمجھنے سمجھانے کے لیے, اور دل ہوتی ہے کسی چیز کو لانے کے لیے, کسی کو پانے کے لیے دل ہوتی ہے. دونوں کا کام الگ الگ ہے. ہاں, جو سمجھنے کی چیزیں ہیں وہ ہم دماغ سے کرتے ہیں, کھانے کا پتہ, پینے کا پتہ, روزمرہ کی چیزوں کا پتہ, ہمیں یہ ساری چیزیں اپنے دماغ سے ہوتی ہیں کہ اس کا نام کیا ہے, یہ چیز کیا ہے, یہ چیز کیا ہے. جتنے سمجھنے سمجھانے کی چیزیں ہیں وہ انسان کی عقل سے ہوتی ہیں, لیکن دل کا یہ کام نہیں ہے. دل کا کام ہے لانا, پانا, بسانا, یہ دل کا کام ہے. ہاں, آپ بتاؤ کہ کسی سے محبت کی جاتی ہے تو محبت کو سمجھا جاتا ہے یا کسی چیز کو دل میں بسایا جاتا ہے؟ ہاں, محبت سمجھنے کی بات نہیں ہے, محبت کسی چیز کو دل میں بسانے کا نام ہے. تو یہ دل میں بسانا ہے. اب جس نے دل میں اس چیز کو بسایا اس کو پا لیا,
और उसने अपना बना लिया। फलां को मैंने अपना बना लिया, ये दिमाग का काम नहीं। फलां को मैंने पा लिया, ये दिमाग का काम नहीं। फलां को मैंने दिल में बसा लिया, ये दिमाग का काम नहीं। ये सारी चीज़ें दिल के साथ ताल्लुक रखती हैं। फलां से मैं मोहब्बत करता हूँ, दिल का काम है, दिमाग का काम नहीं है। समझने समझाने वाली चीज़ दिमाग से है, पाने बसाने और रचने वाली चीज़ वो दिल में होती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान के रहने की जगह दिमाग को नहीं बतलाया, बल्कि दिल को बतलाया। अब इससे आदमी समझ जाए कि ईमान समझे समझाने की बात नहीं है, ईमान अपने दिल में किसी चीज़ को लाने का नाम है। अल्लाह ने भी यही फरमाया, قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم। ईमान दिल में दाखिल होने की चीज़ है, समझने समझाने वाली बात नहीं है, ये दिल में लाने वाली चीज़ है। आप कहते हैं ये पाने वाली और लाने वाली और ये समझने वाली, ये क्या होता है, हमें तो समझ में नहीं आती। बस थोड़ी देर में आप समझ जाएंगे। अगर कोई आदमी मरीज हो गया, उसको भूख नहीं लगती, हकीम के पास गया, डॉक्टर के पास गया कि मुझे भूख नहीं लगती, तो डॉक्टर इसको समझाएगा कि आपको भूख लगती है और उसके दिमाग में समझ आ जाएगी, तो क्या मर्ज ख़त्म हो जाएगा? डॉक्टर ने दलाइल पेश किए कि तुझे हाँ भूख लगती है और दिमाग में बात डाल दी और समझा दिया, तो आप क्या क्या ख्याल है, मर्ज भी ख़त्म होगा, भूख भी लग जाएगी और सारा निज़ाम ठीक हो जाएगा, होगा नहीं होगा? इसलिए कि भूख लगना, इसका ताल्लुक दलाइल से समझाने और दिमाग में समझने वाली बात नहीं है, बल्कि इसका ताल्लुक इंसान के एक ऐसे विद्वान के साथ है कि डॉक्टर साहब जब वो मर्ज़ ख़त्म करेगा अपनी दवाई से, हकीम अपनी दवाई से जब मर्ज़ ख़त्म होएगा, तो ये भूख को अपने अंदर पाएगा। भूख पाने की चीज़ है, भूख समझने की चीज़ नहीं है। फिर जब ये भूख को अपने अंदर दवाइयों से पाएगा, फिर जब भूख लगेगी, सारी दुनिया उसको रोकेगी और दलाइल देगी, देखो तुझे खाना नहीं खाना और ये कुछ नहीं करना, उसके बावजूद ये खाएगा। इस तरह से प्यास है, इस तरह से नींद है। अब अगर किसी की भूख ख़त्म हुई तो हकीम के पास जाता है, अगर प्यास ख़त्म हुई तो हकीम के पास जाता है। तो जितनी इंसान के विजदान के साथ ताल्लुक रखने वाली चीज़ें हैं, अगर उनमें कोई चीज़ गुम हो जाती है तो उसको ठीक कराने के लिए हकीम के पास जाता है। हकीम के पास उस चीज़ को समझने के लिए नहीं जाता, बल्कि अपने अंदर पाने के लिए जाता है कि मैं अपने अंदर वो चीज़ पाऊँ, भूख को अपने अंदर पाऊँ, प्यास को अपने अंदर पाऊँ, वरना मेरी सेहत बिगड़ जाएगी। अल्लाह की ज़ात पाने की चीज़ है, समझने की चीज़ नहीं। तू दिल में तो आता है, समझ में नहीं आता। बस मैं जान गया तेरी पहचान यही है, समझने की चीज़ है भाई, ये पाने की चीज़ है। अब देखो, जो बात समझने की होती है उसके लिए साइंसदानों के पास जाना पड़ता है, और बोली सीना, सुकरात, बुकरात और दुनिया के बड़े बड़े फ़लसफ़ी, जालीनोस, इनके पास जाना पड़ता है। लेकिन अल्लाह ने अपनी ज़ात को समझने के लिए लोगों को अफलातून के पास नहीं भेजा, मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा। अल्लाह ने अपनी ज़ात को समझने के लिए जालीनोस के पास नहीं भेजा, बल्कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा। अल्लाह ने अपनी ज़ात को समझने के लिए अहले दुनिया और तमाम आलम और क़्यामत वाले इंसानों को यूनान वालों के पास नहीं भेजा, बल्कि वादिय बतहा और मक्के की पथरीली ज़मीन के आमना के लाल अब्दुल्ला के दुर्र यतीम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के पास भेजा। तो ये भेजना, ये हमें बतला दिया कि अल्लाह पाने की चीज़ है,
अल्लाह समझने की चीज़ नहीं है, अल्लाह को पाना है। अब पाना कैसे होता है? इसका ताल्लुक इंसान के दिमाग के साथ नहीं बल्कि इंसान के विजदान के साथ होता है कि जो विजदान सही होगा तो भूख को अंदर पाएगा और इस तरह से प्यास को अपने अंदर पाएगा और नींद को अपने अंदर महसूस करेगा। तो अगर इसका रूह का विजदान सही होगा तो अल्लाह को भी अपने अंदर पाएगा, दिल के अंदर। और विजदान सही करने वाले ये दुनिया के सारे डॉक्टर नहीं, फलासफर नहीं, अहले दिमाग नहीं, बल्कि अहले दिल यानी अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की जमात है। इसलिए अम्बिया आए कि अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम ये लोगों के विजदान को ठीक करते हैं। हाँ, अब एक आदमी कहता है जी मैं नमाज नहीं पढ़ता। आप उसे कहते हैं जी जिक्र करो। हाँ, आप उसे कहते हैं जी जिक्र करो, यूनुस्का जाओ। वो कहते हैं नमाज नहीं पढ़ता। अच्छा, एक आदमी का मैदा खराब है और डॉक्टर को क्या कहता है कि जी मेरा मैदा खराब है, तो डॉक्टर कहता है ये दवाई खाओ। तो वो डॉक्टर को ये तो कभी नहीं कहता कि खाने से मेरा मैदा खराब हुआ है, तूने फिर मुझे खाने की चीज़ क्यों दी? कभी नहीं पूछता कि खाने से खराब हुआ है और खाने वाली चीज़ मुझे दे रहा है, खराबी इसी से हुआ और चीज़ भी वही दे रहा है खाने वाली, एक ही जिन्स से। तो अगर कोई, लेकिन अगर कोई किसी आदमी के पास जाए कि मैं नमाज नहीं पढ़ता, दीन में नहीं आता, वो कहते हैं इसको अल्लाह का जिक्र करो। हाँ, तो वो कहते हैं मुझसे कुछ होता ही नहीं तो मैं क्यों करूं? दवाई जब इस्तेमाल नहीं करेगा तो ठीक कैसे होगा कि एक आदमी दवाई इस्तेमाल न करे? अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम आए कि अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र लोगों को देकर उसके विजदान को सही करने के लिए आए कि जब उनका विजदान सही होगा और रूह सही होगा तो अल्लाह को अपने अंदर पाएंगे और ऐसा पाएंगे, इतना महसूस करेंगे कि चलते फिरते दुनिया में चलते फिरते रहेंगे लेकिन अपनी ज़ात भी नज़र नहीं आएगी, नफ्स भी नज़र नहीं आएगा, उन्हें सिर्फ अल्लाह ही नज़र आएगा। लेकिन दिल से, इस तरह से जिस तरह से एक आदमी किसी होटल में बैठा है और उसका बाप और उसका घर पड़ोस में है, अब वहाँ सिगरेट नहीं पीता कि जी मेरा बाप अगर घर से निकल गया मुझे देख लेगा। इस तरह से अल्लाह के मुशाहिदे का गलबा उस पर इतना होता है और उसे इतनी हया होती है कि वो गुनाह कर नहीं सकता कि अगर मैं गुनाह करूँगा तो मुझे अल्लाह देख लेगा। ये ठंडा हो गया, छोड़ दूँ, तो मुझे अल्लाह देख लेगा, ये इसको हया आती है। हया ईमानी क्या है? मौला अली क़ारी रहमतुल्लाह ने फरमाया अन्न मौला का ला यरा का है सो नहाक, कि अल्लाह तबारक व तआला तुझे अपने रोके हुए कामों में न देखे, ये तुझे हया आ जाए, यही हया है। तो अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि अपने विजदान को ठीक रखो और ऐसी दवाई देते हैं जिस दवाई से उसका रूह ऐसा लतीफ़ और खुल जाए कि वो अल्लाह को पाए। और एक होता है किसी चीज़ का महसूस होना और एक होता है किसी चीज़ का देखना। अभी हम यहाँ बैठे हैं, हमें गर्मी थोड़ी थोड़ी हो रही है तो हम सूरज को महसूस कर रहे हैं लेकिन सूरज को देख नहीं रहे, फर्क हो गया ना? लेकिन देखेंगे कब? जब यह पर्दा नहीं होगा, ऐसे नहीं देख सकते। महसूस हम कर लेते हैं लेकिन देख नहीं सकते जब तक पर्दा ख़त्म ना हो। अल्लाह को हम महसूस तो कर सकते हैं कि कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में अल्लाह की निशानियाँ हैं, लेकिन अल्लाह को दिल की आँख से देख तब सकते हैं जब ये नफ्स का पर्दा हट जाए। तो अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम इसी पर्दे को हटाने के लिए आते हैं कि ये नफ्स की जो सवारी है, ये नफ्स तेरे साथ भी चल रहा है
और तेरा दुश्मन भी है। हुजूर ने फरमाया इन्ना आदा अदू कल्लजी बैन जंबैक, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन वो है जो तुम्हारे पहलू में है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फरमान तो उसका बरक है ना, ये सबसे बड़ा दुश्मन है, ये अल्लाह की जात से हिजाब है कि इसकी मरगूबात और मतलूबात और मकसूदात इतनी हैं कि इंसान इस नफ्स के पीछे चलकर अपने रब तक कभी नहीं पहुंच सकता, अल्लाह की मंजिल को पा नहीं सकता, इसलिए कि नफ्स का रास्ता और है और अल्लाह का रास्ता और है, कभी नहीं पहुंच सकता। ये दरमियान में हिजाब है कि एक आदमी एक बंद कमरे में बैठकर कभी भी सूरज को देख नहीं सकता जब तक दरमियान में पर्दा है। ये नफ्स भी इंसान और अल्लाह के दरमियान में हिजाब है, जब तक ये हिजाब है तो अल्लाह को देख नहीं सकता, अल्लाह को नहीं देखेगा तो हया नहीं आएगी। जिसे पता है मैं खुदा को नहीं देख रहा, उसको फिर ये सिर्फ अकीदा है कि रब मुझे देख रहा है, तसव्वुर उसका कम होगा, फिर उसे इतनी हया नहीं आएगी, और जब हया नहीं आएगी तो फिर गुनाह का काम करेगा। तो लोग कहते हैं जी हम किसी के पास जाएं, नमाजें पढ़ें, रोज़े रखें, इबादत करें, दीन का काम करें, लेकिन गुनाह छोड़ना मुश्किल है। भाई गुनाह छोड़ना मुश्किल, अगर खुद ब खुद छूट जाए फिर तो अच्छा है, छोड़ना मुश्किल है ना, और अगर खुद ब खुद छूट जाए तो ये है, जब अल्लाह की ज़ात और नफ्स का पर्दा जब हट गया, अल्लाह से मोमिन को हया आ गई, तो हया के बाद गुनाह छोड़ना नहीं होता बल्कि ये खुद ब खुद छुट जाते। अल्लाह की हया आती है मोमिन को और गुनाह खुद ब खुद छुट जाते हैं, गुनाह का तसव्वुर ही नहीं होता। लेकिन शर्त यह कि यह पर्दा जो दरमियान में ये हट जाए। अब इंसान ये कहे कि दुनिया में इस नफ्स ने सुबह को बोला कि आज तुम्हें मुर्गी खानी है, मुझे मुर्गी खिलाओ, कहता है ठीक है, मुर्गी भी खिला दी। रात को तुझे फलां जगह के कबाब खाने हैं, चलो कबाब भी खा लिए। फलां जगह ये फालूदा खाना है, फालूदा भी खा लिया। तूने इसके सारे जायकों का ख्याल रखा, इसकी ख्वाहिशात का ख्याल रखा, इसको खूब दूध पिलाया, फालूदे खिलाए, मुर्गे और कौरमे खिलाए, खिला पिला के मोटा कर दिया, अब ये तेरा पीछा कहाँ छोड़ेगा। अब ये इस कैफियत में पहुंच चुका है कि अल्लाह फरमाते हैं अफराएता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाओ, क्या उस शख्स का हाल तूने नहीं देखा, बताओ वो शख्स जिसने अपने ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया। तेरी ख्वाहिशात तेरे माबूद हैं, इसलिए कि तू उनकी पूजा में ऐसा लगा हुआ है कि तुझे अपने रब की मंजिल ही सामने नहीं आ रही, और फिर इस नफ्स को खिला पिला के मोटा करके तुम कभी अपने रब की मंजिल पा नहीं सकते। यही हिजाब है तेरे तेरे रब के दरमियान। तो हाफिज़ शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मयान आशिक व माशूक हिजाब नेस, तो खुद हिजाब खुद ही हाफिज़ अज मयां बरखेज। हाफिज़ तेरे तेरे रब में हिजाब तो खुद है, तेरी ख्वाहिशात हैं। हज़रत हकीमुल उम्मत थानी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत ने एक मिसाल लिखी है, हज़रत फरमाते हैं कि मजनू जो था वो लैला की मोहब्बत में निकला, तो लैला के पास जा रहा था तो ऊँटनी बंधी हुई थी और ऊँटनी पर सवार होकर जा रहा था। जब ऊँटनी पर सवार हुआ तो ऊँटनी को आगे लेके जा रहा और ऊँटनी पीछे जा रही, इसने क्या माजरा किया, आज मेरी ऊँटनी चल नहीं रही, मैं इसको आगे धकेल रहा हूँ और ये पीछे जा रही है, कोई समझ नहीं आ रही। तो इसने देखा तो देखा कि ऊँटनी का बच्चा जो है वो पीछे बंधा हुआ था, ऊँटनी का बच्चा। तो उसकी ज़बान से एक शेर आया, वह हज़रत ने लिखा है, क्या क्या कहा उसने, उसने कहा हवा नाकती खल्फी व कुद्दामी हवाई फ़इन्नी व इयाहा लमुख्तलिफ़तान, उसने कहा कि मेरी महबूबा आगे है
और मेरी ऊंटनी की महबूबा पीछे है, तो मैं इस ऊंटनी पर सवार होकर अपनी महबूबा तक नहीं पहुंच सकता, इसलिए कि मैं जिस चीज पर सवार हो रहा हूं उसकी महबूबा तो पीछे है और मेरी मंजिल आगे है। लिहाजा मजनू ने कहा कि अच्छा रास्ता यही है कि इससे कूदो और पैदल चले जाओ, यही है। ये समझने की बात है कि नफ्स की मंजिल पीछे है, ख्वाहिशात हैं, और अल्लाह की मंजिल आगे हैं। ये नफ्स ये हमारी सवारी है जिस पर सवार होकर हम दुनिया की मंजिल तय कर रहे हैं, तो कभी भी इस नफ्स पे सवार होकर हम अल्लाह की मंजिल तय नहीं कर सकते कि हम अपने रब तक पहुँचेंगे। तो क्या पहुँचने का तरीका है? दा नफ्स का वताल, अपने आप को छोड़ दो और अल्लाह के पास चले जाओ। जैसे जब दुनिया में तुम मरते हो तो तुम अपने आप को कैसे छोड़ते हो? फरिश्ते तेरी रूह को निकाल के ले जाते हैं, तो भाई एक दिन तुम्हें तुम्हारा चालान होगा और तुम पकड़ के ले जाओगे, तुम्हें इस जिस्म से निकाल कर ले जाएगा, तो तुम अपने इख्तियार से अपने आप को हवाले करो कि मैं गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हूँ। जब तुम गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हो गए तो काम हो जाएगा। हुजूर ने फरमाया मूतू कबलान तमूतू, मरने से पहले मर जाओ। वाउत्ता नफ्सक मिन अहल कुबूर, दुनिया में रहते हुए अपने आप को कब्र वालों और मुर्दा शुमार करो। रहता है दुनिया में और उसने कहा मैं मुर्दा हूं। अब मुर्दे की कोई तमन्ना होती है? मुर्दे कोई मरगूबाद होते हैं? मुर्दा तो अपने जान बचाने की फिक्र में होता है कि मैं अजाब से बच जाऊं, बाकी उसकी कोई तमन्नाएं नहीं होती। इस दुनिया से सारी तमन्नाएं ख़त्म कर दो, एक अल्लाह की ज़ात और उसकी मंजिल उसके सामने रखो और नफ्स को छोड़ दो, फिर देखो तुम्हें अपने रब की मंजिल मिलती है या नहीं मिलती। तो ये तो हर इंसान अपने अंदर डिग्री लगाकर देख सकता है कि मेरे वजूद में मैं अपने नफ्स की ख्वाहिशात के पीछे कितने चलता हूँ और अल्लाह ताला की मर्ज़ी पर कितना चलता हूँ, ये खुद अब नफ्स में डिग्री लगा के देखो। अगर अल्लाह की मर्ज़ी पर चला तो इसका नाम शरीयत है, इसका नाम दीन है, इसका नाम इस्लाम है, और अगर अपने नफ्स की मर्ज़ी पर चला तो इसका नाम सबसे बड़ी दुनिया की बुत परस्ती है। तुम भी तो एक बुत हो ना, क्या हैसियत है तुम्हारी? तुम तो बुत हो ना। अगर तुम अपनी पूजा करते हो, और किस जमाने के काफिर वो बुतों की पूजा करते थे, आजकल वाले वो कब्रों के आगे झुके हुए हैं, तो तुम्हारे में और सनम परस्ती में कब्र परस्ती में फ़र्क क्या है? सिर्फ ये है कि वो किसी बुत का ग़ुलाम है और तू अपने वजूद का ग़ुलाम है। हमें हुजूर नबी रहमत अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने नफ्स की ग़ुलामी छोड़ दो, अपने नफ्स की बंदगी छोड़ दो, ये सबसे बड़ी दुनिया की बुत परस्ती छोड़ दो, सिर्फ़ एक अल्लाह के हो जाओ। और जब तुम अल्लाह के लिए हो जाएंगे फिर क्या मिलेगा तुम्हें? मल्लहुल मौला फलहुल कुल, जिसका रब उसका सब। जब अल्लाह तेरा हुआ तो जन्नत किसकी? वो भी तो तेरी है ना। खजाने किसके हैं? वो भी तो तेरे हैं ना। सब कुछ तेरे हैं, लेकिन तू एक का बन गया। अगर तू एक का बन गया, एक का बन जाना और एक की मोहब्बत में हुजूर का बन जाना, पहले अल्लाह का बन जा और अल्लाह ने कहा कि अब मेरे महबूब के दीन पर चलो, तो हम अल्लाह के हुक्म पर चलते हुए अल्लाह की मोहब्बत को सामने रखते हुए हुजूर से मोहब्बत करते हैं। जिसे अल्लाह से मोहब्बत है उसे दुनिया में जिस जिस चीज़ से मोहब्बत है वो अल्लाह के लिए होनी चाहिए। भाई हमें हुजूर से किस लिए मोहब्बत है? अल्लाह के लिए मोहब्बत है। हाँ, हमें अपने बाप माँ बाप से मोहब्बत है, वो किस लिए होनी चाहिए? अल्लाह के लिए, कि अल्लाह ने कहा कि माँ बाप से मोहब्बत करो, मोहब्बत कर दें। अल्लाह ने कहा कि उस्ताद से मोहब्बत करो, मोहब्बत कर दें। अल्लाह ने कहा सहाबा से मोहब्बत करो, मोहब्बत कर दें। अल्लाह ने फरमाया हुजूर से मोहब्बत करो, हुजूर की इत्तबा करो, तो हम मोहब्बत कर दें। ये सब अल्लाह के कहने पर, अल्लाह की मोहब्बत की तकाज़ा ये है कि शरीयत पर चलना और दीन पर चलना, ये अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत की तकाज़ा है।
इसलिए कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया सलासुन मन कुन फी वजद बिहन हलावतल ईमान, तीन चीज़ें जिसके अंदर हो, तीन खसलतें जिसके अंदर हो, उसे ईमान की मिठास महसूस होगी। मन कान अल्लाह व रसूलहु अहब्बा इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, जिसे अल्लाह रसूल से मोहब्बत माँ सिवा तमाम चीज़ों से ज़्यादा हो जाए, अल्लाह से रसूल से मोहब्बत ज़्यादा हो जाए, एक ये चीज़ है, यानी अल्लाह रसूल से मोहब्बत हो। और दूसरी चीज़ वमन अहब्बा अब्दन ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, अगर किसी बंदे से मोहब्बत करे उसे अल्लाह की रज़ा की खातिर करे, फिर मैं अपने बेटे से मोहब्बत करूँ अल्लाह की रज़ा की खातिर, अपने भाई से करूँ अल्लाह की रज़ा की खातिर, अपने उस्ताद की करूँ अल्लाह की रज़ा की खातिर, यानी पहले अल्लाह से रसूल से मोहब्बत, फिर हर चीज़ में इखलास की ऐसी झलक हो कि दुनिया की सारी मोहब्बतें अल्लाह की रज़ा के ताबे हो जाएं, अपनी ज़ात से मोहब्बत हो वो भी अल्लाह की रज़ा के ताबे हो जाएं। दूसरी चीज़ यह है सही ईमान, कि हमारे सारे नफसानी ख्वाहिशात सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के ताबे हो जाएं। ये अब्दियत की तकाजा है कि एक आदमी कहे कि मैं बंदा हूँ, और बंदा कहने के बाद अपनी मर्ज़ी चला, ये कभी नहीं हो सकता। जब उसने कहा कि मैं बंदा हूँ, तो बंदगी की माना यह है कि अपने आप को उसने अपने माबूद के अंदर, महबूब के अंदर फना कर दिया है, और वो जो उसका हुक्म होगा वही होगा। अब इसकी मर्ज़ी कैसे चलती है, अब इसकी मर्ज़ी कोई बाकी नहीं रही। वमन यकरव अन याऊद फिल कुफ्र कमा यकरव अन युल्का फिन्नार, और जो कुफ्र से इस तरह बुग्ज़ रखे जिस तरह किसी का आग में फेंका जाना। आज दुनिया हमें इस तरफ ले जा रही है कि सारी दुनिया एक है, वहदत अदियान, सारी दुनिया में दीन एक हैं। हाँ, कहते हैं कि हम आज़ादी की बात करते हैं और सारी दुनिया में इंसानियत की बात करते हैं, वहदत की बात करते हैं, कि सारे अदियान एक हैं, दुनिया में सारे दीन एक हैं। भाई कुफर हो तो काफिर को भी अल्लाह ने पैदा किया है, हिंदू को भी अल्लाह ने पैदा किया है, हाँ सबको अल्लाह ने पैदा किया है। अब सबको अल्लाह ने पैदा किया है, लेकिन ये समझ लो कि मखलूक सारी अल्लाह की है। तुम अपने जोड़े से, तुम और तेरी बीवी जो बच्चे पैदा करते हैं, ये सारे बच्चे तेरे हैं ना, हाँ, लेकिन तुम खुद अपने पांच बच्चों में से एक से राजी होते हो, एक से नाराज होते हो, भाई क्यों फर्क करते हो? तुम वहदत अदियान की बात करते हो, तुम अपने बच्चों में बराबरी नहीं कर सकते, तो वहदत अदियान की कौन सी बात करते हो? दुनिया में है कोई इंसान जो अपने बच्चों को बराबर करता हो, कि बच्चे फरमान बरदार हो ना फरमान हो, जो भी हो उन सबको बराबर हैसियत में देखे, ऐसा कोई है इंसान? और अगर ऐसा कोई करे तो आपकी नज़र में बेवकूफ़ है, अकलमंद है? आप उसे कहते हैं बेवकूफ़ है, और ऐसे कोई भी नहीं करता, फिर अल्लाह कैसे करेगा? अल्लाह फरमाते हैं वला यर्दाल इबादिल कुफर, वला यर्दाल इबादिल कुफर, अल्लाह फरमाते हैं सारी मखलूक को पैदा मैंने किया है, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं मैंने अपने बंदू के लिए कुफर को पसंद नहीं फरमाया, अल्लाह की रजा नहीं। और यहाँ दीन में अल्लाह की रजा है, अगर तुम अल्लाह के बंदे हो तो अल्लाह की मर्जी पर चलो, अल्लाह ने कुफर को अपने बंदू के लिए पसंद नहीं फरमाया तो तुम भी पसंद नहीं करो। तो जब तेरा खालिक पैदा करने वाला वो कुफर को पसंद नहीं करता, तो तू वहदत अदियान की इस इतने मुंह के साथ कैसे बात कर दो? कोई बात अदियान नहीं, ये अल्लाह की मशियत है। हाँ, अगर तुम वहदत अदियान की बात करते हो तो एक पानी में रहने वाली मखलूक, वहाँ पे पानी में रहने वाली मखलूक, मछली भी वहाँ रहती है, और वो होता है ना जो खाता है आदमी, क्या कहते हैं उसको, मगरमच्छ, हाँ मगरमच्छ भी वहाँ रहता है, तो बताओ आप मछली को खाते हो और मगरमच्छ को क्यों नहीं खाते? आपको खाना चाहिए,
भाई एक पानी में सारे रहते हैं, आप बराबरी क्यों नहीं करते? आप मछली को खाते हो और मगरमच्छ को नहीं खाते, फर्क कितना है? फर्क इसमें है कि उसमें मगर नहीं है, उसमें मगर है, वो इतना सा फर्क है। और इस मगर के फर्क ने तुम्हें खाने न खाने की तमीज दी है, तुम्हारे अंदर इतनी तमीज है कि तुम मगरमच्छ और मछली का फर्क कर सकते हो, जहर शरबत का फर्क कर सकते हो, और खाने में दाल और मुर्गी का फर्क कर सकते हो, और तुम्हें इस्लाम और कुफर का फर्क समझ में नहीं आता, बदमाशी करते हो और अल्लाह के बागी बनते हो। जिस रब ने तुम्हें पैदा किया है उसको नहीं मानते। अगर हम उसको मानते हैं तो उसके नबी को मानते हैं, उसकी शरीयत को मानते हैं, उसके कुरान को मानते हैं। और कुरान जो हमें बतलाता है वो यही है कि अल्लाह ने अपने बंदों के लिए और अपने लिए जो दीन पसंद फरमाया वो हुजूर का दीन और हुजूर की शरीयत है, इसके अलावा कोई नहीं, इसके अलावा कोई नहीं है। हाँ बस ला यतखज़ुल मोमिनुल काफिरीन औलिया मिनुल मोमिनीन, हमारे लिए यह हुक्म है कि तुम कुफार से दोस्ती मत रखो। हाँ दावत है, समझाना अलग चीज़ है, लेकिन दिल में नापसंदगी हो। मन अहब लिल्लाह व अबगज़ लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल ईमान। उसी हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो किसी के साथ मोहब्बत करता है सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर, और किसी से बुग्ज रखता है अल्लाह की रज़ा की खातिर, और किसी को देता है अल्लाह की रज़ा की खातिर, किसी को नहीं देता अल्लाह की रज़ा की खातिर, तो अब उसका ईमान कामिल है। ईमान कामिल के लिए ये ज़रूरी है कि दे न दे, मोहब्बत रखे बुग्ज रखे, लेकिन मसरफ सिर्फ अल्लाह की ज़ात हो और अल्लाह की रज़ा हो, यही ईमान है। अल्लाह की ज़ात से ताल्लुक़ हो और उस ताल्लुक़ के बाद फिर मखलूक से ताल्लुक़ हो। हमारा ताल्लुक़ अल्लाह से अल्लाह के लिए हो और मखलूक से ताल्लुक़ भी अल्लाह के लिए हो, इसलिए हो कि अल्लाह ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया अल-खल्क़ु अयालुल्लाह, कि ये सारी कायनात में जितनी मखलूक है ये अल्लाह की अयाल है। फ़अहब्बुल खल्क इलल्लाह मन अहसना इला अयालिही, अल्लाह की मखलूक में महबूब वो है जो अल्लाह के अयाल के साथ हुस्न सलूक करे। आज हमें वहदत अदियान और उन चीज़ों का नाम दे करके सारी इंसानियत एक है, कुफ्र इस्लाम का फ़र्क दुनिया में मिटाने के लिए हमें ऐसा नारा दिया जाता है कि कहा जाता है कि 14 सदियों के अंदर तुम्हारे बड़ों ने जो कुछ किया कि इस्लाम और दीन की बात की, ये सब कुछ गलत है माज अल्लाह। हम तो कहते हैं तुम सिर्फ इंसानियत की बात करते हो, लेकिन हमारे में जनाब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तो ये फरमाया खुतबे के अंदर, लौ अन्न कल्बन मात जायन अला शत फुरात लकान उमर मसूलन अनो, फरमाया कि तुम इंसानियत की बात करते हो, अगर दरियाए फुरात के किनारे एक कुत्ता भूख से मर गया तो क़यामत के दिन उमर से भी उसका पूछा जाए। तो हम तो यही कहते हैं कि उन्होंने रहम की बुनियाद और शफकत की बुनियाद पर सिर्फ इंसानियत नहीं बल्कि पूरे जानदारों की बात की है, इंसानियत की नहीं, हुकूक़ के अंदर भी सब की बात की है, लेकिन अल्लाह ने सबसे अच्छा किसको बनाया? मुसलमान को बनाया, जिसके दिल में कलमा है और जिसके दिल में ईमान है वो जन्नत में जाएगा, और जिसने अपनी ज़िंदगी को अपने दिल को सियाह रखा और काला रखा तो काला दिल वो जहन्नम के लिए मुनासिब नहीं, वहाँ चला जाए, उसके लिए जन्नत में कोई जगह नहीं। ख़तम अल्लाह वाला कुलूब है वाला समय वाला अवसार है गशाओ वाला हम आदाब नदीम, ये समझने की बात है। दीन से मोहब्बत करो और फिर हम ये कहें, ये तबलीग वाले कहते हैं ना यकीन करो, हाँ तो हम क्या यकीन करें? हम ये यकीन करें, ये तबलीग वालों की बात हम ध्यान नहीं देते, लेकिन ये समझने की बात है कि ये क्या कहते हैं कि 100% दीन के अंदर यकीन हो जाए। हाँ अब मैं आपको दूसरे लफ्ज़ में बताता हूँ 100%, इसलिए कि ये तबलीग वाले थोड़ा तेज़ नहीं बोलते हैं, मैं थोड़ा तेज़ बोलता हूँ, ये नरम बोलते हैं। 100% हमें ये यकीन हो जाए
कि दुनिया में सबसे अच्छी तहजीब मुसलमानों की तहजीब है, सबसे अच्छा मुआशरा मुसलमानों का मुआशरा है, दुनिया में सबसे सबसे अच्छे मुसलमान हैं। 100% यकीन हो जाए तो 100% यकीन इस चीज़ का हो जाए कि हम सबसे अच्छे हैं, कि हम कहें कि काफिर भी अच्छे हैं, नहीं, इंसान के लिहाज से अच्छे हैं, लेकिन हमने कलमा पढ़ा है, हम अल्लाह के यहाँ अच्छे हैं। 100% यकीन हो जाए कि हमारी तहजीब, हमारा दीन, हमारा माशरा, इसका दुनिया में कोई मुकाबला नहीं। आप यकीन से बता सकते हैं कि आज 1400 साल हो चुके हैं, दुनिया में इतने निज़ाम और इतने माशरे आए, लेकिन सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अजमाइन का आज तक कोई मिसाल पेश कर सकता है? सहाबा किराम जैसे अशख़ास कोई आए, ऐसा माशरा कोई पेश कर दे? ये तो अल्लाह ने चैलेंज किया है कि इन कुंतुम फी रैब मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही, अगर तुम्हें कुरान की किसी आयत में शक है तो तुम उसका मिसल पेश करो। मैं कहता हूँ ये चैलेंज सिर्फ कुरान की आयत के साथ नहीं है, कुरान की मानी के साथ नहीं है, ये चैलेंज इसके साथ भी है कि कुरान की आयत का नज़ीर पेश नहीं कर सकते, कुरान के बनाए हुए मुआशरे जैसा मुआशरा भी क़यामत तक तुम पेश नहीं कर सकते। खिलाफत राशिदा का दौर ये कुरान का मुआशरा था। इसी मिसाल पेश करो, कुत्तों के साथ सोने वाली मखलूक को तुम उस दौर के बराबर करते हो और इस तहजीब को तुम इस्लाम की तहजीब के बराबर करते हो? कभी नहीं हो सकता। अल्लाह ने इंसान को शर्फ बख्शा है, इंसान को मोहतरम मुकर्रम बनाया है। अल्लाह तबारक व तआला हमें समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें 100% यकीन में रखे कि हमारे अल्लाह के बताए हुए हुजूर की मोहब्बत और हुजूर के तरीके से जो दीन है, इसकी एक एक चीज़ और हुजूर की एक एक सुन्नत, उसमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। ये सच्ची बात है। अल्लाह समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बी। सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल।